morning, dear students. Welcome back in your class. Dear students, today I am going to complete your last try 5. After that, we will read your building block sections. In building block sections, we will read about the preposition. Okay. First, we will complete last try 5. After that, we will read about the preposition. Then, we will complete the related exercise last try 6, 7, and 8. That is related to the preposition. After that, we will complete my turn 2, 3, and 4 from your practice book also. So, we ready everyone? Aap sabhi log ready ho jaiye. Aaj hum log ye sare sections ko complete karne ja rahe hai. Open your book very fast on page number 60. Let's start now in last try 5. Use the given clues to guess the compound words. One has been done for you. This is exercise related to the compound words. Okay. First, the mother of your mother or father. It means grandfather. It is a compound word. You all know when two words make a new word that called a compound words. Grand plus mother, a new word is grandmother, like this type. In V point, a man whose job is to guard a building, etc. It means, you know, watchman. W-A-T-C-H-M-A-N. Watchman. It's a compound word. Watch plus man equal watchman. The thing that you see to clean between your teeth. Tooth. Toothpaste. A man who is extraordinarily strong. Superman. S-U-P-E-R-M-A-N. Superman. And next is the part of the day from noon until about 6 o'clock. You all know after. Noon, A-F-T-E-R-N-O-O-N, afternoon. And the last point is, a room for sleeping in, bedroom, B-E-D, bed, R-O-O-M. Yes, class, pay attention, bedroom, B-E-D. It means bedroom. You will not write B-A-D. Bed means, wahan ho jata hai. Galat or B-E-D bed means hota hai bistar. So you all will fill here B-E-D bed, R-O-O-M bedroom. Okay. Now come on the building block sections. Preposition. So first we will read what is preposition. Akar preposition hota kya hai. Okay. Preposition is a word used to link noun, pronoun or phrases to other words within a sentence. Prepositions are words that help glue a sentence together. तो बेटा prepositions वो word होते हैं जो noun और pronoun को link कर देते हैं, जोड़ देते हैं और phrases को जोड़ देते हैं. Do you know the phrases? आप सभी लोग phrases जानते हो? Phrases क्या होते हैं? A phrase is sometimes you have a group of words that make sense but not complete sense. कभी-कभी आपने देखा होगा कि कुछ शब्दों के होते हैं बट उनका कोई कंप्लीट सेंस नहीं होता बट वो सेंस उसमें होता है बट देयर आर नॉट सब्जेक्ट और वर्ब वहां सब्जेक्ट वर्ब नहीं होते उनको फ्रेज कहते हैं तो लाइक दिस टाइप्स वर्ड जो इनको ऐड करते हैं नाउन और प्रोनाउन को ऐड कर देते हैं और फ्रेजेस को ऐड कर देते हैं बदर्स अलग वर्ड्स को ऐड कर देते हैं उन सारे वर्ड्स को हम प्रपोजिशंस कहते हैं ओके फॉर एग्जांपल इन ऑन इट ऑफ ओवर लाइक दिस टाइप दीस ऑल वर्ड्स आर प्रपोजिशन वर्ड्स Now come on the topic prepositions. Prepositions of time. Read the following paragraph. Alien came to Charan's village at night. Pay attention everyone and read very carefully. They might have come at 11 o'clock when everyone was sleeping. They did not come on Saturday. Once old Amma came with the blazing torch, the aliens disappeared in 2 minutes. In the sentence given above, at, on, it, in indicate the time when the event would have take place. These are called preposition of time.
तो ये सभी को हम प्रपोजिशन ऑफ टाइम बोल रहे हैं। नाइट के लिए हमने एट का यूज़ किया, टाइम के लिए हमने एट का यूज़ किया, और डे के लिए हमने यहाँ पर ऑन का यूज़ किया, और मिनट्स के लिए इन का। पे अटेंशन एवरीवन, क्योंकि जो हम आगे एक्सरसाइज करेंगे वो हमारी इसी से रिलेटेड होगी। गिवन बिलो इज अ चार्ट विच विल यू टेल व्हेन यू टू यूज प्रपोजिशन ऑफ टाइम। आपको यहाँ पे एक चार्ट दिख रहा है, ये आपको भी हेल्प करेगा। देखिए यहाँ पर थ्री वर्ड्स दिए गए हैं, एट, ऑन, इन, और यहाँ पर ये बताया गया है किस चीज़ को आप कहाँ यूज़ करोगे। यू ऑल विल मेक दिस चार्ट इन योर नोट टू। आप सभी लोग इस चार्ट को अपनी अपनी कॉपी में भी बना लीजिएगा। ओके, नाउ पे अटेंशन, ध्यान दीजिए। एट, यू विल यूज़ एट फॉर आवर्स। एट का यूज़ हम कहाँ करेंगे, आवर्स के लिए करेंगे, घंटों के लिए। से कि एट 5 PM, एट 12 o'clock, एट 7 AM, एट 9 o'clock, एट 3 o'clock, लाइक दिस टाइप। ऑन, ऑन का यूज़ हम करेंगे डेज के लिए, जैसे कि ऑन फ्राइडे, ऑन ट्यूसडे, ऑन मंडे, ऑन 7 July, लाइक दिस टाइप। इन, इन का यूज़ करेंगे हम वीक्स, मंथ्स, ईयर, डिकेड्स और सेंचुरीज के लिए। एग्जाम्पल आल्सो हियर, 2 weeks, इन 2 weeks, इन जुलाई मंथ, इन 1970, इन 18th, लाइक दिस टाइप। एक्सेप्शन, इन 5 minutes, इन द मॉर्निंग, इन द आफ्टरनून, एट नाइट, लाइक दिस टाइप। ओके, नाउ कम ऑन द लेस्टराइज 6। अब हम लोग लेस्टराइज 6 पर आते हैं। दिस एक्सरसाइज इज रिलेटेड टू द अबव टॉपिक, जो ऊपर अभी हमने पढ़ा उसी से रिलेटेड है। फिल इन द ब्लैंक्स विद द करेक्ट प्रपोजिशन ऑफ टाइम वन हैज़ बीन डन फॉर यू। अ लाउड नॉइस वोक अप अस अप एट नाइट, जैसे कि अभी आपने पढ़ा था, वहाँ पर हम एट का यूज करेंगे, एट नाइट। एंड सेकेंड इज, माई ग्रैंडपा यूजली गोज फॉर अ वॉक मॉर्निंग। तो आप सभी को भी मैंने बताया था, आप यहाँ पे क्या फिल करेंगे, इन द मॉर्निंग, इन आ जाएगा बेटा यहाँ पे। ओके, ही ऑलवेज गोज टू स्लीप, टाइम के लिए भी बात हुई थी तो क्या बताया गया था, एट, एट का यूज़ करेंगे। समारा गोज फॉर म्यूजिक क्लास, डे के लिए क्या बताया गया था, ऑन मंडे। द ट्रेन विल रीच हेयर, टाइम के लिए एट, एंड इन द मॉर्निंग, लाइक दिस टाइप। दिस एक्सरसाइज इज कम्प्लीट, फिल एवरीवन इन योर बुक, अपनी अपनी बुक में फिल कर लीजिए। एंड पे अटेंशन, व्हाट आर यू डूइंग, और सभी लोग बहुत ही ध्यान देंगे कहाँ पर हमने किस प्रपोजिशन वर्ड का यूज़ किया हुआ है। नाउ कम इन द नेक्स्ट पॉइंट, विल रीच प्रपोजिशन ऑफ मूवमेंट। चरण केम आउट एंड वॉकड अप एंड डाउन, द एलियंस वेंट स्ट्रेट टूवर्ड्स द ट्रीज एंड लुकड एट देम। इट वॉज अ डोम शेप्ड सर्कुलर ऑब्जेक्ट विच हैड लाइट शाइनिंग थ्रू इट्स विंडोज। ऑल सेंटेंस आर रिलेटेड द चैप्टर, ये बेटा सारे सेंटेंस आपके चैप्टर से हैं। इन द सेंटेंस गिविन अबव द वर्ड्स अप डाउन टूवर्ड्स थ्रो एक्सप्रेस मूवमेंट, ये सारे हमें मूवमेंट एक्सप्रेस कर रहे हैं। टूवर्ड्स समथिंग सच प्रपोजिशन आर कॉल्ड प्रपोजिशन ऑफ मूवमेंट। इस तरीके से ये सारे वर्ड्स अप डाउन टूवर्ड्स थ्रो, ये हमें प्रपोजिशन ऑफ मूवमेंट को एक्सप्रेस करते हैं। सी द पिक्चर, अक्रॉस, अराउंड, डाउन, इनटू, जब कोई चीज़ किसी के अंदर जाती है तो वहाँ पे इनटू, आउट ऑफ, किसी चीज़ से बाहर आती है, ओवर, किसी के ऊपर, पास्ट, जब कोई चीज़ कहीं से गुजरती है, थ्रो, किसी चीज़ के अंदर से होके निकलना, अंडर, अप, ऊपर। नाउ यू विल कंप्लीट द लेस्टराइज 7 रिलेटेड द अबव टॉपिक। अब हम लेस्टराइज 7 को कंप्लीट करेंगे जो हमारे ऊपर के टॉपिक से रिलेटेड है। फिल इन द ब्लैंक्स विद द प्रपोजिशन ऑफ मूवमेंट, यहाँ पर हम प्रपोजिशन ऑफ मूवमेंट को फिल करने वाले हैं। शेर सिंह कैरीड हिज ब्रदर एज ही वेंट इन टू द फॉरेस्ट। द चीफ हैज़ पुट अ लार्ज पैन ऑन द फायर, क्योंकि वो आग के ऊपर रखेगा, सो यू विल फिल हियर ऑन द फायर। श्याम वाज सीन गोइंग द कोर्टयार्ड टूवर्ड्स, विल फिल हियर टू वार्ड्स, WARDS। द एथलीट हैड टू गो मैनी ऑब्स्टिकल्स टू रीच द फिनिश लाइन थ्रो, यू विल फिल हियर थ्रो, THROUGH से होकर। लास्ट द थीफ ट्राइड टू रन द फील्ड बट गॉट कॉट, अक्रॉस, पार करना, ACROSS, अक्रॉस।
Now you all will complete in your book Last Try 7. आप सभी लोग Last Try 7 अपनी अपनी बुक में कंप्लीट कर लीजिए. ओके, नाउ कम ऑन द नेक्स्ट पॉइंट Last Try 8. फिल इन द ब्लैंक्स एंड कंप्लीट द सेंटेंस. फिर से यहाँ पर वही है, प्रपोजिशन का ही अभी टॉपिक चल रहा है. सो गो द ट्यूनल, तो अभी मैंने आप बताया कि जब किसी चीज़ के अंदर से होकर जाएंगे तो वहाँ पर हम यूज़ करेंगे थ्रो, THROUGH, थ्रो. एंड सी पॉइंट्स यू विल फील यर गो द हाउस अराउंड, ARONDED, गो अराउंड द हाउस. कम ऑन द नेक्स्ट डी पॉइंट, गो इन टू द फॉरेस्ट, अंदर से होके जाओगे तो उसका यूज़ करेगा यहाँ पे इन टू. एंड ई पॉइंट में ऊपर, हिल के ऊपर जाओगे, हिल के अंदर तो जाओगे नहीं, सो यू विल फील हेयर गो अप द हिल. एंड गो इन द टेबल, अंडर द टेबल, टेबल के नीचे. लाइक दिस टाइप योर लेस्ट ट्राई 8 आल्सो फिनिश, आपकी लेस्ट ट्राई 8 भी खत्म हो गई है. ओके, नाउ ओपन योर प्रैक्टिस बुक. अब आप सभी लोग अपनी अपनी प्रैक्टिस बुक ओपन कर लीजिए. इन प्रैक्टिस बुक को माई टर्न वन ऑलरेडी हैज बीन डन, माई टर्न वन हो चुका है आप लोगों का. एंड माई टर्न टू इज रिलेटेड द टॉपिक, माई टर्न टू जो है वो आपका इसी टॉपिक से रिलेटेड है. आइडेंटिफाई एंड फिल द ब्लैंक्स विद द करेक्ट प्रपोजिशन, यहाँ पर आपको करेक्ट प्रपोजिशन पर टिक करना है. ओके, सो फर्स्ट ऑलरेडी हैज बीन डन, पहले किया जा चुका है. एंड सेकेंड इज टीम्स स्पोर्ट्स डे इज मे, सो यू विल फिल हेयर इन मे. Shushan eats breakfast, so you will fill here at 8:15 and in the morning. Okay, in point number 4, we don't have any homework the weekend, you will fill here at C point, at it cold night, so you will fill here at, isme aapka kya aa jayega, cold night at. Okay, now last my turn 2 is also finished. Come on the next, my turn 3. Use the preposition in, at or on to complete the sentence. आपको यहाँ पर in, at और on का use करना है. और यहाँ पर जो आपका date of time हो वो आप यहाँ पर fill करेंगे. केवल preposition में आप लोगों को बता दे रही हूँ, बाकी का आप लोग खुद fill करेंगे. जैसे कि my birthday is, तो आप यहाँ पर क्या fill करेंगे, ऑन. अब आपका जब पड़ता है ऑन फरवरी, ऑन 28, 25, 16, लाइक दिस टाइप यू विल मेंशन द डेट एंड मंथ. ओके, इन पॉइंट नंबर सी, आवर स्कूल स्टार्ट एट 8:30 AM, लाइक दिस टाइप, लाइक 8:30 AM. इन डी, वी ईट लंच एट 7:30 AM. आई लिव इन उरई एटसेट्रा. एंड ए पॉइंट, साना ऑफिन गेट्स अप लेट ऑन मंडे ट्यूजडे, वट एवर यू वॉन्ट टू राइट. ओके, इन जी, लास्ट नाइट आई वेंट टू बेड एट 10 PM. टाइम के लिए आपको याद रखना है, एट का यूज़ करना है, 10 PM. इन पॉइंट नंबर एच, ही इज वेटिंग फॉर द ट्रेन इन मुंबई, इन दिल्ली, वट एवर यू वॉन्ट टू राइट. आप कुछ भी राइट कर सकते हैं, प्लेस के लिए हमने इनका यूज़ किया है. ओके, नाउ कम ऑन द माई टर्न फोर पे आ जाइए. आई वॉन्ट टू ट्रेवल ऑल अराउंड द वर्ल्ड, पूरे दुनिया का, तो यहाँ पर हम लोग करेंगे अराउंड, ARONDED, अराउंड. सैमुअल इज जंपिंग ओवर, ऑलरेडी किया गया है यहाँ पे. माई वैन इट इज ड्राइविंग थ्रो, मैंने आपको बताया था जब किसी के अंदर से होकर निकलेंगे तो हम लोग थ्रो का यूज़ करेंगे, THROUGH. नाउ कम ऑन द पॉइंट नंबर डी, द डॉग इज हिडिंग दिख रहा है ना, तो अंडर द टेबल, यहाँ कहाँ पर है ये, अंडर द टेबल. पॉइंट नंबर ई, द बॉयज आइसक्रीम फेल डाउन, द काउ बॉय इज गोइंग टू फॉल ऑफ, जब कोई चीज़ किसी से अलग होती है तो वहाँ पर हम ऑफ का यूज़ करते हैं. कम ऑन द जी, मिसेस जूली इज क्लाइंबिंग, ऊपर चल रही हैं तो हम यहाँ पे राइट करेंगे अप, क्या राइट करेंगे यहाँ पर, अप. द स्टूडेंट इज गोइंग टूवर्ड्स द क्लासरूम,
stowards. Towards. A strawberry cake is going to fall on Veer's head. Come on the J point. Mr. Kumar has gone into the tent to sleep. जब किसी चीज़ के हम अंदर चले जाते हैं तो वहाँ पर यूज करते हैं हम into. The words flew past the tree. कहीं से होके निकलती है हमने पिक में भी देखा तो past का यूज आएगा. A policeman is helping the man go across the street. पार करने में उसकी मदद कर रहा है. Now your my turn also finished. आपकी my turn भी सारी finish हो गई इस topic से related. और आपका कोर्स बुक का फिनिश हो गया. यू ऑल विल कंप्लीट इन योर बुक. आई एम अगेन विथ यू. आई विल बी अगेन विथ यू टू टेक द नेक्स्ट टॉपिक इन द नेक्स्ट वीडियो. स्टे एट योर होम. बी सेफ एंड हेल्दी. थैंक यू. हैव अ वंडरफुल डे.